लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अबे इतने सारे फोन दुकान खोल रहा है क्या? इसकी बैटरी अच्छी है, इसका कैमरा अच्छा है, इसकी परफॉर्मेंस अच्छी है और ये पानी में चल जाता है, इसलिए सब रखने पड़ते हैं। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। इन सबको साइड हटा। ये ले 29। 6500 mAh की बैटरी, स्नैपड्रैगन प्रोसेसर, इतना अच्छा कैमरा और वाटर प्रूफ, ये चाय प्रूफ, कॉफी प्रूफ, जूस प्रूफ, इडली सांभर सब प्रूफ है। अब जल्दी चल, कैशबैक भी चल रहा है अभी।